अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम वीवो V20 अनबॉक्स करेंगे। ये तो वीवो V23 बहुत ही प्यारा सेट। इसकी बैक में बहुत से कलर हैं, बहुत से कलर जी, बहुत ही शाइनर। वीवो 23 ये है इसका डिस्प्ले। यस, रैम 8 GB और स्टोरेज इसकी 128 GB है। ये इसका रेट है। ये इसका चार्जर, इसकी कॉपी। ये तो लेते वक्त ये चीज़ें ज़रूरी होती हैं। ये 8 GB है इसमें। हाँ, तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब